वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा नसरीन यूनस वल मोहम्मद यूनस। जी नसरीन यूनस बेटा आप रेडी हैं तो आ जाइए। शाबाश। एक आपसे क्वेश्चन भी पूछना है हमें। आप मुझे बता दें कि माउस किसने बनाया? दो सिंगर बनने कब? 64। ठीक है आ जाइए बेटा। शाबाश वेरी गुड। बस कर दिया ताली। बस में कीबोर्ड की तार लगा दो। कीबोर्ड की तार नहीं लगी। कोई बच्ची इसे कीबोर्ड की तार लगा दे। अनाया को। हाँ चलो ठीक है। अभी ये हो गया टेस्ट हो गया ठीक है। ओहो नहीं रुके नहीं रुके बेटा आपका हर दफ़ा 50 प्लस स्कोर आया है। इस दफ़ा 50 पे रुक गया है तो या तो हम नंबर कम करेंगे या फिर आपको एक चांस और देंगे नॉर्मल पे लिखने का। एक दफ़ा और लिख के दिखा दें। अगर तो 50 से ऊपर टेस्ट आपका स्कोर हुआ तो हम नंबर 25 लगाएंगे। अगर कम होगा तो फिर 20 लगाएंगे। यस ये छोटा सा टेस्ट है ये भी देखें। एक दफ़ा और जी फिर 50। रुके अभी बिल्कुल शॉर्ट पे। यस चले जी लिखते जाए फटाफट। ओहो 47 सॉरी बेटा ये तो 50 से नीचे ही अकाउंट होगा। भले ये 2 दफ़ा 50 आए हैं आपके 50 फिर 50 लेकिन 47 आने की वजह से आपका स्कोर कम लिखा जा रहा है। आपको इस दफ़ा 20 नंबर ही दिए जा रहे हैं। ये बैड लक तो हुई है लेकिन इस पे हम हो कुछ नहीं सकते। 5 नंबर बस आपके काटे गए हैं। इस दफ़ा आपको 20 नंबर मिले हैं 25 में से। अदरवाइज आपके 25 में से 25 नंबर होते थे। लेकिन खैर कोई बात नहीं ये भी अच्छे नंबर हैं रीजनेबल नंबर हैं और अभी भी आपका स्कोर टॉप ही है। बाकी जितनी बच्चियों ने भी लिखा है उनसे ज़्यादा ही आपका स्कोर। लेकिन खैर ये अगली दफ़ा और बेहतर होगा। थैंक यू।